काला है ये। हैं? फनफूल भी होगा, क्या बोलते हैं फनफूल को, क्या बोलते हैं? इन्हें देखभाल तो करनी पड़ती होगी। नहीं नहीं, ये तो बस ये जगह छोड़ दी गया है कि अपना खाते हैं पीते हैं, बस मारने नहीं देते हैं लोगों को, बस यही। जगह है बहुत है। हम्म। और उधर भी इधर इधर भी बहुत चारों तरफ से है, चारों तरफ बचे हुए हैं। आगे इधर चलोगे उधर चलोगे? चलो उधर उधर हाँ? उधर चलो चलते हैं। देखो तुम्हारे हाथ में देखो क्या लग गया, खरोंच लग गया, खरोंच लग गया यहाँ पर। इससे होश रहता है यहाँ पर। मैं गप्पू को दिखाओ। ऐ सुमित ये देखो, एक उड़ल फूल में उड़ल फूल कट रहे थे, उससे लग गया था। हाँ? कब कटा? उड़ल फूल की डाली नहीं कट रहा था। तो एटीएस लेना पड़ेगा। एटीएस मतलब कम से कम मैं डेटॉल लगाई थी कि नहीं? हाँ वो हो गया खरोची। ऐसे निकालो